सो हेलो फ्रेंड्स एंड वेलकम चैनल वेदर बुलेटिन। वेदर बुलेटिन चैनल में आपका स्वागत है। हालांकि आपको सामने जो है बैनर वेदर फॉरकास्ट का दिख रहा होगा, ये मैंने बैकग्राउंड जो है बैनर लगा रखा है इसमें इस वीडियो के लिए। तो चलिए जान लेते हैं, आज मैं आपको इसमें वाराणसी का वेदर फॉरकास्ट बताने वाला हूँ। तो चलिए देखते हैं वाराणसी की एक्यूरेट वेदर फॉरकास्ट क्या होने वाली है। जैसा कि मैं आपको अगर बता दूँ कि वाराणसी की जो न्यू दिल्ली का मैं आपको बताने वाला हूँ। देखिए, आप देख सकते हैं न्यू दिल्ली का ये वेदर फोरकास्ट है। आप देख सकते हैं कि ट्यूसडे को जो है मैं आपको 5 डेज़ का वेदर फोरकास्ट बताया करूँगा। 5 डेज़ के बाद, जैसे कि आज से फाइव डे होता है सैटरडे को, तो सैटरडे को मैं एक न्यू वीडियो अपलोड कर दूँगा। उस दिन आप जाके देख सकते हैं नए वेदर फोरकास्ट। तो आज के बारे में अगर हम बात करें तो आज दिल्ली में जो है, न्यू दिल्ली या दिल्ली जो भी मान लीजिए, दिल्ली में जो है कड़ी धूप रहेगी आज। और कल का भी यही हमारा अनुमान है कि कल भी कड़ी धूप रहेगी। हालांकि एक वेस्टर्न डिस्टर्बेंस या पश्चिमी विक्षोभ आप बोल सकते हैं, पश्चिमी विक्षोभ वो आ रहा है और कल रात से वो जम्मू कश्मीर पे पहुंच जाएगा। और इससे 5 तारीख से जो है, मतलब 5 तारीख, आगामी पाँच तारीख जो है, 5 तारीख को जो है न्यू दिल्ली अफेक्ट हो सकता है। 5 तारीख से शुरुआत हो सकती है अफेक्शन की। हालांकि ये अफेक्शन सुबह से नहीं होगा, ये दोपहर में अफेक्ट करना पड़ेगा, अफेक्ट करेगा न्यू दिल्ली को। दोपहर में कुछ स्कैटर्ड थंडर स्टॉर्म हो सकते हैं कुछ जगहों पर, मतलब बारिश, और कहीं कहीं पर तेज, कहीं कहीं पर हल्की बारिश। हालांकि हमारा अनुमान है कि 6 तारीख को जो है भारी बारिश के अनुमान है, मॉडरेट टू हैवी रेन, मतलब मध्यम से भारी बारिश हो सकती है फ्राइडे वाले दिन। और फिर मतलब थर्सडे, फ्राइडे, सैटरडे, ये तीनों दिन वहाँ का रेनी डे आप मान सकते हैं। इन तीनों दिन मतलब रुक रुक के कभी बहुत तेज़, कभी लगातार, इसमें टोरेंटियल रेन भी हो सकते हैं, मूसलाधार बारिश भी होने का अनुमान है। हैवी रेन, भारी बारिश की ज़्यादा आशंकाएं जताई जा रही हैं। तो ऐसे मतलब इसमें जो है लाइटनिंग स्ट्राइक का भी खतरा है, जो बिजली भी चमक सकती है, गरज सकते हैं बादल बहुत तेज़, और जो है बहुत ज़्यादा मात्रा में जो है बादल हैं। और ये हो सकता है कि सबसे हैवीएस्ट ट्रेन होगी वहाँ पे, जो जनवरी से लेकर अभी तक फरवरी में जो है, ये जो इसी हफ्ते में देखने को मिलेगी। और ये पूर्वी भारत के राज्यों में देखने को मिलेगी। हालांकि उत्तर प्रदेश, जम्मू कश्मीर, हिमाचल प्रदेश, लद्दाख, सब जगहों पे इनका जो प्रकोप जारी रहेगा। तो अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में। हमारे चैनल को अगर आपको अच्छा लगा तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा।